सुनाई दी आवाज? अब जरा उधर हुई। छोड़िए, बस ऐसे ये कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट जिसको करने से जोड़ों की तकलीफ में इमीडिएटली आराम होता है। लेकिन सिर्फ ये ट्रीटमेंट नहीं है, ट्रीटमेंट का बहुत ही छोटा हिस्सा है। इसके अलावा अन्य कई चीज़ें हैं जिसको हम लोग करते हैं, फिर जाके मरीजों का रिजल्ट अच्छा आता है। तो सिर्फ ये सोचना कि कायरो करा करके ठीक हो जाएगा कोई, तो ये सही बात नहीं है। हमेशा फिजिकल थेरेपी, कायरोप्रैक्टिक, मैनिपुलेशन ये उसी व्यक्ति से कराएं जिसने बीपीटी की पढ़ाई की हो, जिसने बैचलर इन फिजियोथेरेपी की हो। आजकल कायरोप्रैक्टिक के नाम पे सोशल मीडिया पे बाढ़ आई हुई है, मतलब कोई भी करना शुरू कर दे रहा है। तो इससे बचना है। उस व्यक्ति को पहले देखिए तो सही कि उसको बोलने भी आता है कि नहीं, शब्द प्रोनाउंस नहीं करता है सब सही से, और जो है लोगों के शरीर के साथ खेल रहा है। इस चीज़ को समझ करके करिए। थैंक यू।